गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल करके नाक के अंदर ले जाइए और नाक को अच्छे से साफ कीजिए। 6-7 बार नाक साफ करके अगर नाक में आप गाय का घी डाल लेते हैं, बादाम का तेल या सरसों का तेल डालते हैं, उससे कभी छींक नहीं आती। सुबह उठते ही ठंडे पानी से आपने अपना मुंह धोइए और ठंडा पानी आपको 1 गिलास पी जाना चाहिए। वहाँ से भी कभी छींक नहीं आएगी, नज़ला जुकाम नहीं होगा। और खांसी के लिए तो मैंने बताया है कि आप हल्दी और चीनी का प्रयोग कीजिए, खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। या रोटी खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ और थोड़ी सी अदरक ले लीजिए, उसको खा करके भी खांसी ठीक हो जाएगी। नहीं तो दोपहर में घर जाकर अपनी मम्मी को कहो कि बेसन का हलवा बनाए। जिस व्यक्ति को नज़ला, खांसी, जुकाम हो, वो बेसन के हलवे में थोड़ी सी अजवाइन डाल करके उस हलवे का प्रयोग करे, उसको खांसी कभी नहीं बनती, नज़ला भी नहीं बनता। और अगर अपनी रोटियों में भी आप अजवाइन डाल लेते हैं तो उससे भी नज़ला और खांसी सदा के लिए ठीक हो जाता है।